हेलो हाय की हालचाल मु मनोज आपन को स्वागत करछि मोर यूट्यूब चैनल को जार ना हला गुड मॉर्निंग ओडिशा। तो आपण माने सब केमती अछंती आशा करछि आपण माने भलो रे थिबे। तो बहुत दिन परे आमे आ गोटे वाटरफॉल को आज एक्सप्लोर करबा। से वाटरफॉल रो ना होछि काईजोड़ा वाटरफॉल। तो वर्तमान आसी आमे काईजोड़ा पाखा पाखी पहुंची जाइछु। जदि आपण खंडाधार आछंती ताले निहाती भाबरे काईजोड़ा वाटरफॉल को आसंतु, कारण खंडाधार रु काईजोड़ा को डिस्टेंस हो मात्र 15 किलोमीटर। तो आपण पछपटे बोर्ड देखि पारथुए जो पछर जो लिखा है खंडाधार 12 किलोमीटर आउ एवं यह बड़बिल रु 50 किलोमीटर खंडे पड़ो। तो बर्तमान यहीटा हूँ मेन छकटा। यही छकु आम राइट पटे जो रास्ता जाइए आमर काईजोड़ा को रास्ता जाइए। तो चलतु आम सहित एक्सप्लोर करवा काईजोड़ा वाटरफॉल। आउ वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। तो चलतु एक्सप्लोर करवा काईजोड़ा वाटरफॉल। यही पानी टांकीटा को आप लक्ष्य करूँ। ये पानी टांकी रू राइट पटे गोटे रास्ता गोटे कंक्रीट रास्ता रास्ताटा जाए सीधा वाटरफॉल को। तो सी रहा पानी टांकी आठ आप सीधा जी बहुत सुंदर देखा और चारिआडे खजुरी गछ सब अच्छी। तापर एटू राइट जीवा। बहुत ही उच्चर पड़ुछि खंडाधार खंडाधार भाया पड़ुछि। देखो मांकड़ भी अच्छा। तो फ्रेंड्स वर्तमान आसी आम काईजोड़ा पहुँची जाइए। आ देखी पारे केते सुंदर वातावरण चारिआडे खाली पहाड़ पहाड़ खाली होती और बहुत ही बढ़िया जगह। आउ सामने आप देखु केते सुंदर है, बहुत ही सुंदर है। पानी रो शब्द भी आपको शुणा जाउथबो। आ बहुत ही बढ़िया जगह और बहुत ही उच्च होती पहाड़। से सब पानी बोही एपटे जाउछि। ये हूँ रास्ता आउ प्राकृतिक सौंदर्य परिपूर्ण केन्दुझर जिला। ये वाटरफॉलटा तो मते बहुत ही बढ़िया लगुच। आउ आगरे एरिया सब जंगल थिला किंतु एबे जंगल फंगल नहीं से रास्ता कर दी भोजी भी कर। तो आज ये जगह को मु बापा सहित पलि आसी जगह को उपभोग करने। बहुत बढ़िया लगुच। हाँ बढ़िया लगुच, बहुत सुंदर है वाटरफॉल। हाँ अच्छा बहुत उच्चर पड़ुछि। हाँ खंडाधार भाया कि खंडाधार खंडा आकार पड़ूला कि ये पथर पड़ू। पथरिया रास्ता। हाँ रास्ता टी खराब अच्छी देखो से चढ़ी की आपड़ से पाखक जावाई पड़ो। बहुत दूर हो पाखक जा आस्ते चलिए। इना हला
ରହିଯା ଟିକେ ରହ। बहुत ही उच्च होती चढ़िया टे कष्ट लगुच बहुत ही कष्ट सेठी भी देखु सेठी पानी बहुची एते सुंदर वाटरफॉल अच्छी जदि गवर्नमेंट तरफ किसी सुविधा मिलता तो बहुत ही भल हाँ बहुत सुंदर वाटरफॉल आ देखो सूर्य के सुंदर देखा सूर्य को खराटा वाटरफॉल उपरे पड़े केते सुंदर लगुच हाँ आई देखो तले भी पानी बहुची से पानी आसी तलू बहुची हो एटा भी 400-500 फुट हो नुहे कि हाँ 500 फुट खंडे हो अनबिलीवेबल ब्यूटीफुल अनबिलीवेबल बहुत ही सुंदर है बापा धीरे धीरे तलू आसुँच बहुत ही बची उच्चाणी है हाँ चल टे पाखक जा ये पिकनिक करने बहुत बढ़िया हम जगटा बहुत ही सुंदर है जगटा नुआ वर्ष बहुत लोग ये भिड़ होता तो बहुत कम लोग यही काइजोड़ा वाटरफॉल विषय जानते ब्यूटी एट द बेस्ट तो ये हूँ काइजोड़ा वाटरफॉल आउ बहुत ही सुंदर लगे वाटरफॉल टी आउ ये भाया जगह को आसी एक्सप्लोर कर बहुत ही शांति लगुच ये जगह देखु गाड़ी आमर के तले ठिया बहुत उच्च होती
देखिपुर तो केते बड़ उठाणी यहाँ एत सुंदर जगह जदि ए एरिया जदि डेवलपमेंट होता ना ताले बहुत ही बढ़िया होता कारण खंडाधर एटा मात्र 12 किलोमीटर दूरतार अवस्थित तेणुक बहुत ही बढ़िया है जगहटा तो एमती अनएक्सप्लोर्ड जगह आपण मानक देखा तो तापाई निश्चित भाव में चैनल को लाइक करूँ शेयर करूँ आ कमेंट निश्चित भाव में करूँ ओके ये तो थिला काइजोड़ा वाटरफॉल वीडियोटी केमती लगला हमको कमेंट करके निश्चित भाव में जनइबे तो देखा नुआ ब्लॉग रे तब तक टेक केयर बाय बाय सी यू जय जगन्नाथ।